हेलो एवरीवन आज की कहानी है एक बुड़े बाप की ठंड का मोसम था सुब़े का समय था ठंड भी अपने चरम सीमा पर थी मैं आज जब सुब़े कोले जा रहा था तो मैंने एक बुड़े आदमी को देखा जो की ठंड से ठिटूर कर रोड पर एक किनारे पर कांप रहा था उस बुड़े आदमी के आँखों में शिरफ आँशू था ना पहनने के लिए कपड़े ना कंबल उसके पास कुछ भी नहीं था मैं वहाँ थोड़ी देर रुका और उस आदमी से उसके इस हालत के बारे में पोछा तो उसके जवाब सुनकर मेरी आँखों में आँशू आ गया और मैं वहाँ से कुले चला गया उस बुड़े आदमी की बातों में एक कविता के रूप में बताने जा रहा हूँ एक बार पढ़िएगा जरूर आप भी जाने की आज के बेटों की सोच किस तरह हो गई है आज फिर से इंसानियत को मरते देखा है जब एक बुड़े बाप को ठंड में रोड पर ठिटूरते देखा है नजाने केसी छोड़ देते हैं लोग अपने माबाप को आज फिर एक जिन्दी की को बेदर्दी से मरते देखा है उसकी आँखों में आशू थे चेरे पर एक चाहत थी इतनी मुश्किलों में भी उसके चेरे पर एक छोटी सी मुश्कराट थी बहुत बुरा लग रहा था मुझे नजाने मन में एक बेचेनी थी मेरे पास कुछ भी न था देने को लेकिन फिर भी उसको कुछ भेट देनी थी आखिरकार मैंने उससे पूछी ही लिया बाबा तु यहां इतनी ठंड में क्यूं लेटा है अपने घर क्यूं नहीं जाता उसकी आँखों में आशू आ गए प्यार की जलक भी दिख रही थी वह बोला बेटा तेरे जैसे ही मेरा भी एक बेटा है जिसको मैंने पलकों पर बिठाया था प्यार तो खुझ से भी ज्यादा किया था उसको क्योंकि उसके उपर से उठा उसके मा का जो साया था मैं बाप होकर उसको एक मा का भी प्यार दिया साइद कुछ इसी कारण से उसने मुझे आज घर से निकाल दिया ना सोचा था मैंने कुई कभी ऐसी भी घड़ी आएगी जो बेटे अपने माबाप से दूर आई है आज वही मुझे घर से निकलवाएगी मेरे बेटे को बहुत समझाया अपने किये हर प्यार को बताया था पर बेटे के मन में जैसे एक अंदकार सा चाया था वो भी अपनी पतनी की बातों में आकर अपने बाप पर जुलम ढ़ाया है जिस बाप ने बेटे के लिए अपनी सारी कुसिया त्याग दी आज वो जैसे हुआ कोई पर आया है बस इतनी सी कहानी है मेरी जो इस रोड पर पढ़ा हूं मैं जिस बेटे को हर एक सुक दिया आज उसी की वज़े से इस मोड पर खड़ा हूं मैं बेटे एक बात तुझको भी बताता हूं तु बहुत प्यार करना अपने माबाप को पर इस मोड पर मत छोड़ना कभी उनको त्याग देते हैं मा बाप अपने सारी खुशियों को जिस से बेटे को दुख न हो कभी मैंने भी बहुत प्यार किया था अपने बेटे को पर आज कुछ इस कदर बहाया गया हूं पर तु कभी न छोड़ना अपने माबाप का साथ आज जिस तरह से में ठुकराया गया हूं बस इतना कहकर बुड़ा वेकती रोने लगा अपने बचे हुए जीवन को रोकर ही खोने लगा फिर मैं भी वहाँ से चला गया उसका दर्द मुझे को भी रुला गया इतनी समझ तो मुझे में कई में समझाऊं पर फिर भी एक बात कहना चाता हूँ हर बेटे को मत छोड कभी उस माबाप को बेसाहरा जिसने तेरे लिए अपने हर सुक को खोया है माबाप तो वो सूरज हैं जिसने खुद आग में जल कर तेरे जीवन के हर अंधकार को धोया है तेंक यू सो मच्च